हेलो दोस्तों, मैं अन्ना फार्मेसी चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। आज मैं आप सब दोस्तों को कोरेक्स टी सिरप के बारे में बताने वाला हूं। सबसे पहले मैं आप सब दोस्त लोगों से इतनी रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी दबा दे, जिससे मेरे आने वाले सभी लेटेस्ट मेडिसिन के वीडियो आप सब लोगों को जल्द से जल्द मिल जाए। और इस वीडियो में दिखाने वाले सभी दवाइयाँ व मेडिसिन डॉक्टर की सलाह और प्रिस्क्रिप्शन पे ही ले। चलिए शुरू करते हैं इंट्रो के साथ। कोरेक्स टी सिरप फाइज़र कंपनी में बनाई जाती है। कोरेक्स टी सिरप 50 ml 100 ml के बॉटल में आती है। कोरेक्स टी सिरप का मॉलिक्यूल कंटेंट है कोडाइन फॉस्फेट 10 मिलीग्राम, ट्राइप्रोलाइडिन हाइड्रोक्लोराइड 1.25 मिलीग्राम। कोरेक्स टी सिरप का MRP है 92 रुपीज़ 29 पैसे। कोरेक्स टी सिरप एक एंटी टिश्यू, एंटी एलर्जिक और ड्राई कफ सिरप है। इट रिलीव्स द एलर्जी सिम्टम्स सच एज रनिंग नोज, स्टफी नोज, स्नीजिंग, वाटरी आइज एंड कंजक्शन। कोरेक्स टी सिरप डॉक्टरों का मोस्ट रिकमेंडेड ड्राई कफ सिरप है। कोरेक्स टी सिरप के यूजेस इस प्रकार है: ड्राई सोर थ्रोट, ड्राई कफ, रनिंग और स्टफी नोज, स्नीजिंग, साइनस कंजेशन, कॉमन कोल्ड और फ्लू में ये दवा ले सकते हैं। कोरेक्स टी सिरप का डोजेस है 5 ml, दिन में 3 बार खाना खाने के बाद ले सकते हैं। इस दवा को बिना डॉक्टर की सलाह से लिए बिना बच्चों को नहीं देते हैं। कोरेक्स टी सिरप को कई लोग मिसयूज़ करते हैं नशा करने के लिए। वह तरीका गलत है। कोरेक्स नंबर 1 ड्राई कफ सिरप है। कोरेक्स टी सिरप के साइड इफ़ेक्ट हैं नौशिया, वॉमिटिंग, कॉन्स्टिपेशन, दम लगना, पसीना आना। और भी कोई साइड इफ़ेक्ट एलर्जी रिएक्शन लगे तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर को दिखाएं। यह दवा आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर व केमिस्ट में आसानी से मिल जाएगी। ऐसे ही लेटेस्ट मेडिसिन के बारे में बताता रहूँगा, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आने पर लाइक कमेंट ज़रूर करें। पीस आउट, बाय अन्ना।